बिहार। आज मैं आपको फिर से एक बार दिखाने वाला हूँ कि बिहार कितना सुंदर दिखता है और साथ ही ट्रैवल करते समय जो बिहार के नज़ारे दिख रहे हैं वो दिल को छू जाने वाले हैं। तो अभी हम आपके साथ हैं जयनगर में और अभी हम यहाँ से जर्नी स्टार्ट करने वाले हैं। और बिहार की खूबसूरती का जवाब नहीं है, जिसे कैमरे में कैद करना उतना ही मुश्किल होगा। जितना वो खूबसूरत दिखता है वो उतना कैमरे में नहीं दिखा पाऊंगा मैं। बिहार सच में खूबसूरत है।